ये है बिकोफेक्स सिरप, जो कि काम आता है अगर आपका गाय भैंस या बकरी का अगर खांसी हो गया है और नाक से पानी निकल रहा है, तब आप वो खिला सकते हो। तो उसका डोज है कि आप अगर बकरी को खिलाएंगे तो 5 to 10 ml रोज़ खिलाना होता है, और अगर आप बड़ा गाय या भैंस को खिलाएंगे तब आपको 20 to 50 ml करके खिलाना होता है। तो उसका डोज 3 to 5 days तक चलना चाहिए कम से कम, तब आपका गाय या भैंस को रिलीफ मिल सकता है।